दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने पूरे 700 रुपए लगाकर अपनी बुलेट वाले पीछे के टायर में ब्रेक का काम कराया, जिसमें बहुत सारा सामान डला था। लेकिन फिर भी हमारी बुलेट जब चलती है तो बहुत ही तेज सीटी मारने की बुरी आवाज करती है। इसलिए मैं आज इसे मैकेनिक वाली दुकान पर ले आता हूँ और लगे हाथ इसकी सर्विस भी करवा लेता हूँ। दोस्तों सर्विस के साथ इसमें छोटी मोटी काफी कमी होती है जिन्हें मैं सही करवा लेता हूँ और कुछ जरूरी राशन पानी लेकर अपने घर के लिए निकल आता हूँ। जब मैं घर आ जाता हूँ तभी मुझे याद आता है कि कल मेरा बड़ा भाई गोवर्धन महाराज की परिक्रमा देके आया जो प्रसाद में चनौरी और चिरवा लेके आया तो मैं इस प्रसाद को मिलाने लगता हूँ और सोच रहा होता हूँ कि मुझे भी लगभग 3 साल होने को चले हैं, मैंने अभी तक गोवर्धन परिक्रमा नहीं की। लेकिन चलो एक छोटा सा चैलेंज आपके सामने रखता हूँ, जब मेरे इस वाले चैनल पर 1 लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं परिक्रमा देने जाऊंगा और शाम को कुमेर से लाई गई ऑल आउट को अपने रूम में लगाने लगता हूँ क्योंकि रूम में बहुत ही ज्यादा मच्छर हो रहे हैं। अगर आप इस चैनल का मुझे यूट्यूब अवार्ड दिलवाना चाहते हैं तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए।